हमारे यहाँ प्राचीन काल से ही सिर्फ जंगल में पैदा होने वाली वनस्पतियां या औषधियों को ही ऋषियों ने औषधि के रूप में प्रयोग नहीं किया, अपितु जो भोजन है, जो आहार है, जो हम प्रतिदिन जिसका सेवन करते हैं, उसको भी औषधि के रूप में और ऋतु अनुसार, समय अनुसार, विभिन्न अनुपान के अनुसार सेवन करके ऋषियों ने हमें यह संदेश दिया कि हमारी पाकशाला में, हमारी रसोई में, हमारे घर में, हमारे आंगन में हम जो भी खाते हैं वह हमारे लिए औषधि हो सकता है, वह औषधि का रूप है, वह हमें जीवन दे सकता है। यह संदेश ऋषियों ने हमें दिया। तो आज इसी तरह से हम वर्णन करने जा रहे हैं यह जिसको सभी जानते हैं, यह अमरूद जिसको हम बोलते हैं, जामफल जो है, या अम्बा भी कई जगह पर इसको बोलते हैं, और संस्कृत में इसको दृढ़बीजम कहा गया है। यह एक निरापद फल है। इस फल का सेवन लगभग हर कोई कर सकता है। आयुर्वेद में वैसे इसको त्रिदोष नाशक माना गया है और विभिन्न रोगों में विभिन्न अनुपान के साथ लेने से हम बहुत सारे रोग मात्र अमरूद से दूर कर सकते हैं। मात्र बहुत सारे रोगों को हम अमरूद से, इस दृढ़बीजम से ठीक कर सकते हैं। जिनको खांसी है, कफ है, यदि आप अमरूद के पत्ते को उबाल करके काढ़ा बना करके पीते हैं तो खांसी के लिए बहुत ही उपयुक्त है। तो जिनको खांसी है, कफ है, तो अमरूद के पत्तों को उबाल करके काढ़ा बना करके पीजिए। जिनको खांसी हो, खांसी के लिए भी यह जैसा मैंने बताया कि इसका काढ़ा बना करके पीने से खांसी में भी लाभ होता है। यदि ये ना मिले तो पत्तियों को सुखा करके और आप काढ़ा बना करके पी सकते हैं खांसी के लिए। कमाल की बात, कभी आपने सोचा भी नहीं होगा। वो कमाल ये है कि इन अमरूद की ताजी पत्तियों को आप तोड़ लें, काट करके छाया में सुखा दें, सुखा करके उसको मोटा सा कूट लें, कूट करके आप उसमें मात्र 1-2 पत्ती तुलसी और चाहे तो एक आध आइटम कुछ भी आप तुलसी का पत्ता मिलवा दीजिए, मरुआ मिला दें, आप चाहे मुलेठी डाल दें, आप चाहे थोड़ा काली मिर्च डाल लें, लौंग डाल लें, अदरक डाल लें, कुछ भी आप मिला सकते हैं स्वाद के लिए। इसको उबाल करके चाय बना करके आप पीजिए। चाय पत्ती का खर्चा बचेगा, बीमारी से बच जाओगे और बहुत सारे आपको स्वाद और आनंद भी आएगा। ये निरापद है। अमरूद के पत्ते का चाय बना कर पीजिए, देखिए क्या स्वाद और क्या आनंद आता है, और इसमें भीनी भीनी खुशबू भी आएगी। ध्यान रखना पत्तियां ताजी हो, और आप ताजे पत्ते का भी बना के पी सकते हैं, नहीं तो उसको आप चाय में सुखा करके सूखी पत्तियों का भी, तो चाय के रूप में भी आप अमरूद के इस पत्तियों का सेवन कर सकते हैं।